देखो दोस्तों, हम आए हैं इधर गाँव मतलब पीवीसी करने, ठीक। हाँ, तो ये मेरा हेल्पर है, नया आया है, अभी देखते हैं इसका क्या होने वाला है। ये इतना फिटिंग बनाया बहनचोद, इतना फिटिंग की इतना लेकर आना पड़ता है कि गाँव फट जाता है। देख रहे हो, इतना फिटिंग। ये बहनचोद ऐसे पेलो उसे पेलो, पेलते रहो दिन रात। ये जो मेरा हेल्पर है, अभी देखो पहली बार ड्यूटी आया है, क्या करता है। इसका भी एक वीडियो बना के डालूंगा, ऐसा बात नहीं है। देखो किस कर रहा है, फ्लाइंग किस, वो उसमें मैं माहिर हूँ।